हम पता क्या करते हैं, हम जज्बात का इस्तेहसाल करते हैं। कुछ लोगों के जज्बात पे कदम रख के कुछ लोगों को खुश करते हैं। यूं ना करें। चलें, सबको तो बंदा खुश नहीं कर सकता, पर इस्तेहसाल ना करें, तौहीन ना करें, तजहीक ना करें, दिल तोड़े ना। सबके जोड़ नहीं सकते तो चलो किसी का तोड़े ना। सबके साथ तो आप नहीं चल सकते, हर बंदे को तो खुश नहीं कर सकते, लेकिन इस्तेहसाल ना हो, किसी की तौहीन ना हो, किसी को ये ना महसूस हो कि मुझे अहमियत नहीं दी गई।